सो गाइस ये गाड़ी है वैगनार। इसमें ये जो देख रहे हो सामने इग्निशन की जो लॉक है इम्बलाइजर की, ये ब्लिंक कर रही है। अगर ये लाइट ब्लिंक करने लगे और इग्निशन की ऑन रहे लगी हो तो समझ लेना गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि जो इसकी चाबी है वो जो इसका कोड है एम्बलाइजर का वो ACM जो है डिटेक्ट नहीं कर पा रहा या मैच नहीं हो रहा। कोई भी रीज़न हो सकती है, या जो इसमें चाबी लगी हुई है ये इस गाड़ी की ना हो, ये भी हो सकता है एक बड़ा रीज़न। तो गाइस इसमें यही दिक्कत आ रही है। बाकी है वैगनार जिसमें गाड़ी की चाबी लगी है, इसी की है, मारुति की जो वैगनार है इसी की है। बाकी ये इस जगह ये ऑन हो जा रही है। बाकी इसमें जो की वो ब्लिंक कर रही है। बाकी गाड़ी की चाबी ऑन है लगी हुई है और इग्निशन भी ऑन है। तो गाइस इस कंडीशन में ये हो सकता है, या तो इसकी कोडिंग करनी पड़ेगी। तो गाइस इसे करेंगे फिर दिखाएंगे बनाते वीडियो। ये गाड़ी है वैगनार, कुछ ज़्यादा डस्ट जमी हुई है।